गांव में एक बूढ़ी दादी अकेली रहती थी। उसके पास एक शरारती मगर समझदार बंदर था। एक दिन बंदर जंगल में घूमते घूमते जोर से कुछ सूंघता है और दौड़ता हुआ एक झाड़ी के पीछे जाता है। वहां उसे मिट्टी में छुपा एक दरवाजा मिलता है। वो दौड़कर दादी को लाता है। दादी हिम्मत करके दरवाजा खोलती है। अंदर थी सोने से भरी एक गुफा, लेकिन जब वो बाहर आती है गुफा फिर से गायब हो चुकी होती है। लेकिन किसी ने लाइक नहीं किया। सब चले